इंशाल्लाह आप घर जाके चेक करेंगे, गेमिंग शेयरिंग करेंगे इस पर। उम्मीद भाई जो मैंने सजेशन दी थी वो बता रहे हैं भाई को अच्छी है। भाई ने बहुत अच्छी सजेशन दी है। मैं 16 सुपर पे जा रहा था, मगर ये है कि उससे थोड़ा सा कॉस्टली था ये कार्ड, मगर ये है कि इसकी परफॉर्मेंस उससे 30-40% बेहतर है, तो इसलिए ये कार्ड काफ़ी बेहतर है। क्योंकि मैंने भी एडिटिंग रेंडरिंग करनी थी, जो मैं कार्ड यूज़ करता हूँ 128 बिट का और ये 192 बिट है, तो इसलिए काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देगा ये रेंडरिंग वगैरह सही है। बहरहाल बहुत अच्छी बिल्ड। HDMI है और DP बोर्ड। दोस्तों एक बार फिर एक अच्छे बिल्ड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज का हमारा बिल्ड बहुत स्पेशल है और बहुत ही स्पेशल भाई के लिए है जो हमारे साथ काफ़ी अच्छे से जुड़े हुए हैं। उनका नाम भी आपको बताएंगे और उनकी शक्ल भी दिखाएंगे आपको। आप तो मुझे जानते ही हैं, तो इसी तरह हमें लाइक सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें ताकि इसी तरह की मज़ीद वीडियोस आपके पास पहुंचती रहें और जो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए 144 आर्ट या किसी भी स्क्रीन के बारे में या किसी भी बिल्ड के बारे में इंफॉर्मेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो कमिंग बैक टू आपके बिल्ड के बारे में, जो बिल्ड आज हमने तैयार किया है वो है थंडर आर्मर केसिंग में, और जो स्पेसिफिकेशंस हैं, जो उसमें वो कहाँ पे यूज़ हो सकता है, कौन सी गेमिंग है, कौन सी एडिटिंग कर सकते हैं इसमें, वो सब हम आपको बताते हैं। इन सब सवालों के जवाब यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। क्या बात है जी दोस्तों, सबसे पहले हमारा आता है कैबिनेट। ये आता है जी, ये देखो जी, जी ठीक है, अरे ये देखो ठीक है जी, वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। और इसकी जो प्राइसेस हैं वो है जी ये 10 से 12,000 के दरमियान वेरी करती है इसकी प्राइस। और इसके बाद हमारे पास जो आ रहा है वो राइजन का जो प्रोसेसर है वो 53600 है।
53600 जो प्रोसेसर है वो आपको इसमें मिलता है और इसकी प्राइस है 35 से 38 हज़ार रुपये में जो आपको मिलता है। और उसके बाद हमने ASRock का मदरबोर्ड लगाया B450 Pro 4 मदरबोर्ड लगाया और ये है इसमें सारी इंफॉर्मेशन आपके पास आती है। ये देखें ये किताबचा आता है जिसे कोई भी नहीं पढ़ता। आगे बढ़ते हैं। ये मदरबोर्ड जो आपके पास आता है ये 18 से 20 हज़ार के दरमियान देरी करता है इसकी प्राइस। उसके बाद आपके पास जो आता है इसके ऊपर जो कूलर लगता है वो RGB कूलर लगाया गया है। ये AMD भी लगा सकते थे पर बत्तियाँ ये RGB कूलर इसके अंदर लग चुका है और ये इसकी प्राइस 3 से 4 हज़ार में वेरी करती है। और जो इसके बाद फिर रैम्स आती हैं वो Corsair Vengeance की रैम है। हो ये वाली है, ये DDR4 है, 3600 मेगाहर्ट्ज़ की क्लॉक है और ये 886 लगाई हैं, ये देख लें। और ये भाई ने यूज़ की है, भाई की फरमाइश पर यूज़ की गई है और ये है 16 GB। इसके बाद और ये जो प्राइस है, प्राइस इसकी ये 2 का मॉड्यूल आता है, 880 होती हैं और इसकी प्राइस आपके पास आती है 18 to 20,000 रुपये में आ जाती है। उसके बाद आपके पास कंपोनेंट मोस्ट इम्पोर्टेंट कंपोनेंट आता है वो है ग्राफिक कार्ड। ग्राफिक कार्ड आता है जी ये वाला, ये देखें जी MSI आर्मर का ग्राफिक कार्ड 2 फैंस के साथ आता है और इसमें 6 पिन होती है और 6 पिन होती है और इसमें आपका ये ब्रांड न्यू ग्राफिक कार्ड हमने इंक्लूड किया है और इसका टेम्परेचर भी माशाल्लाह बहुत अच्छा है, बहुत क्लासिक टेम्परेचर, क्लासिक FPS दे रहा है। 116 के 111 के दरमियान ये FPS दे रहा है और टेम्परेचर भी 70 के दरमियान दे रहा है। इसका मॉडल ये MSI GTX 1060 6 GB ग्राफिक्स कार्ड है MSI आर्मर की तरफ से आने वाला और ये आपको प्राइस में वेरिएशन देता है 55 से 60 के दरमियान। और इसके बाद जो हमारे पास जो इस ग्राफिक कार्ड के लिए सपोर्ट 500 वाट की हमने जो PSU यूज़ की है वो इसलिए यूज़ की है कि हम तो 600 वाट भी यूज़ कर सकते थे, उससे कम भी, पर 500 वाट एक अच्छी होती है और अच्छी एफिशिएंसी के साथ आप पावर सप्लाई यूज़ करें क्योंकि प्रॉपर FPS देना इसी का काम है। अगर प्रॉपर पावर इसको जाएगी प्रॉपर FPS ये ड्रॉप कर सकेगा आपके पास। तो ये जो क्वेश्चन और क्यूरीज हैं उम्मीद है आपको क्लियर हो चुकी होंगी। और इसके बाद हम इसमें बिल्ड में एक और चीज़ इंक्लूड की है बहुत बड़ी और ये है 144 हर्ट्ज़ 1 ms रिस्पॉन्स टाइम है और ये लाइटनिंग फास्ट स्पीड इसकी है। ये स्क्रीन है ब्रांड न्यू स्क्रीन, सारे को सील भी है और ये स्क्रीन इसके साथ इंक्लूडेड है। तो इस बजट इस बिल्ड के बारे में रिव्यू लेते हैं हमारे भाई तलमीज़ से। तलमीज़ भाई आए प्लीज़ आए। अच्छा तलमीज़ भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं तलमीज़ भाई कैसे हैं? ठीक है ठीक है। अच्छा तलमीज़ भाई आपको यहाँ का एक्सपीरियंस कैसा था? मुझे बहुत ही अच्छा लगा भाई जान, जो चीज़ चाहिए थी, जो गेमिंग के लिए चीज़ चाहिए थी वही मिली है। इंशाल्लाह परफॉर्मेंस भी अच्छी देगी और बिल्कुल मतलब मुनासिब रेट बजट जितना था उतने में अराउंड स्कूल से बन गई है और दिल बहुत मुतमईन है। इंशाल्लाह आप घर जाके चेक करेंगे, गेमिंग शेमिंग करेंगे इस बार। तलमीज़ भाई जो मैंने सजेशन दिए थे वो बता रहे हैं भाई को अच्छी भाई ने बहुत अच्छी सजेशन दिया। मैं 16 सुपर पे जा रहा था मगर ये है कि उससे थोड़ा सा कॉस्टली था ये कार्ड, मगर ये है कि इसकी परफॉर्मेंस से 30-40% बेहतर है तो इसलिए ये कार्ड काफ़ी बेहतर है। क्योंकि मैंने भी एडिटिंग रेंडरिंग करनी थी, जो मैं कार्ड यूज़ करता हूँ 128 बिट था और ये 192 बिट है तो इसलिए काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देगा ये रेंडरिंग वगैरह के अंदर भी, एडोब सॉफ्टवेयर वगैरह सही है। बहरहाल बहुत अच्छी बिल्ड बन गई है। तलमीज़ भाई आपने मोबाइल कंप्यूटर फेसबुक पेज है और उसके बाद इंस्टा पे भी है, वहाँ पे भी आप अपना रिस्पॉन्स जो भी रिस्पॉन्स आपको अच्छा लगे दीजिएगा और आप भी दीजिएगा हमें रिस्पॉन्स ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोस उन तक पहुँच सके जो इस गेम में बजट बना किसी बिल बनाना चाहते हैं। तो थैंक यू सो मच। आप लाइक सब्सक्राइब क्यों नहीं करते? किया करें लाइक सब्सक्राइब इस तरह की वीडियो के लिए। भाई को आप भी बोल दें, भाई को लाइक एंड सब्सक्राइब करो और कमेंट्स मारा करो वीडियोस पर।
ये बहुत ही अच्छे पीसी बनाते हैं और इनकी जो शॉप है सदर के मेन मार्केट में बाकी शॉप नंबर वगैरह आपका हाँ, शॉप ये जी आपकी सदर मार्केट में है और मीज़ान बैंक की अटालियन शूज स्ट्रीट के अंदर है। बिस्मिल्लाह होटल है, उसके साथ उमैर कंप्यूटर के नाम से शॉप है। और हमारा फेसबुक पेज उमैर कंप्यूटर्स है, इंस्टा पे भी पेज है और व्हाट्सएप पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़, बहुत शुक्रिया, इसी तरह